स्वागत बारे वाला कहाँ ब्लॉग में। अभी देखिए हम आइल बनी अपना बाजार को और अभी सुबह सुबह के बेरा बैठे देखिए हमारे लाइट धोखा दे दिल था। जरावत तो ना रही है लेकिन तो एक बार डीपर मरनी है तो लाइट कट गई था। लाइट के हो गए लगभग 2-3 मंथ हो गई कट गई तो दोसर लाइट लागत है। देखी LED में लाइट लागत हवे। देखिए हवे रउआ लोग बताए लोग कि एक उचित रेट क रुपया लागेला। जरूरत है डीपर में हमें लगता है स्विच खराब दोनों बा। काम करता है। हाँ चलिए लाइट लगाओ तनी। अरे को काम करता है डीपर पर काम करता है। देखिए हाँ हल्का सा दाबी तो ये काम करता है, कस के दाबी तो ये काम करता है। हेलो खुश रहो, का हाल बा? ठीक बा। दीदी के का हाल बा?